السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم سامعين وناظرين الكرام اور اسلامی بھائیو آج انشاءاللہ ہم آپ کو اس ویڈیو کے اندر بتلائیں گے وہ کون سے اسباب ہیں جن کے سے قبر کے عذاب سے نجات ملے گی وہ کون سے ایسے اسباب ہیں جو ہم اور آپ اپنا لیں قبر کے عذاب سے ہمیں اور آپ کو نجات مل جائے اللہ رب العالمین سے دعا ہے الہ العالمین ہمیں حق بات کہنے کی توفیق عطا فرما ہر آدمی کو ہر انسان کو مرنا ہے اور مر کر کے حساب و کتاب دینا ہے آخرت کی پہلی منزل ہے قبر اگر انسان اس کے اندر کامیاب ہو گیا تو اور منزلیں اس کے لیے آسان ہو جائیں گی جیسا قبر واقعی بڑے خوف اور گھبراہٹ کی جگہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ بات ارشاد فرمائی ہے بتلایا ہے میں نے قبر سے زیادہ گھبراہٹ والی جگہ کو نہیں دیکھا ترمذی شریف کی روایت ہے ایک جنازے کے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے سرحانے کھڑے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کی ہولناکی کو یاد فرما کر اس قدر روئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسوؤں سے قبر کی مٹی تر ہو گئی قبر کی مٹی بھیگ چکی تھی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے سرحانے کھڑے ہو کر کے دوسری قبر تھی کھڑے ہو کر کے اتنا روئے کہ اسی جگہ پر ہمیں بھی آنا ہے اور اس طریقے سے روئے کہ قبر کی مٹی بھیگ چکی تھی تر ہو چکی تھی ہم اور آپ قبر کو یاد کر کے کتنا روتے ہیں ذرا اپنے گریبان کے اندر جھانکیں سوچیں غور و فکر کریں اور یہی نہیں میرے بھائیو اس کے لیے کچھ تیاری کر لو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قبر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اس قبر کے لیے تم تیاری کرو جو آخرت کی پہلی منزل ہے اگر اس منزل کے اندر تمہیں کامیابی اور کامرانی مل گئی تو اور منزلیں تمہارے لیے آسان ہو جائیں گی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی قبر کے فتنے سے پناہ مانگی ہے اور امت کو بھی اس پناہ مانگنے کی نصیحت فرمائی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل یہ نتیجہ تھا کہ قبر کا ذکر آتے ہی صحابہ کرام آپ دیدہ اور غم زدہ ہو جاتے تھے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں تین باتیں مجھے غم زدہ کر دیتی ہیں اور میں آپ دیدہ ہو جاتا ہوں پہلی بات کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام سے جدائی کا غم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ کرام سے جدائی کا غم یہ مجھے غم زدہ کر دیتی ہیں اور میری آنکھوں سے آنسی جاری ہو جاتے ہیں دوسری چیز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اور سلمان فارسی جو بتلاتے ہیں کہ عذاب قبر سے جب میں اس کو سوچ لیتا ہوں تو یہ ہماری آنکھیں کیا ہو جاتی ہیں نم پڑ جاتی ہیں اور تیسری بات قیامت کا ڈر حضرت مالک بن دینار رحمہ اللہ فرماتے ہیں قبر کو یاد کر کے اس قدر روتے تھے کہ وہ بے ہوش ہو جاتے تھے یعنی
इस कदर रोते थे कब्र को याद करके कि इसी कब्र के अंदर ना वहां तो आपका कोई साथी होगा ना आपका कोई दोस्त होगा, वहां सिर्फ आपका अमल आपके साथ काम आएगा। दुनिया के अंदर जो आपने किया है वही चीज आपको आएगी काम। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को कब्र की ज्यारत की इजाजत ही दी है सिर्फ इसलिए कि उसकी आखिरत याद आएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया है कब्र की ज्यारत के ताल्लुक से, क्यों? इसलिए कि तुम कब्र की जब ज्यारत करोगे, कब्र पर जब जाओगे तो तुम्हें भी आखिरत याद आएगी, और जब आखिरत याद आएगी तो उसके लिए तुम क्या करोगे, तैयारी करोगे। कब्रों की ज्यारत करो इसलिए कि उसमें सामान इबरत है, और यानी इंसान दुनिया को भूलकर आखिरत की तरफ मुतवज्जे हो जाता है, दुनिया की बेसबाती गौर और फिक्र का मौका मिलता है, दूसरों की कब्रें देखकर अपनी कब्र का ख्याल आता है। आरजी दुनिया के लिए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी और नदामत का एहसास पैदा होता है, अपने गुनाहों से तौबा और इस्तिग़फार की रग़बत पैदा हो जाती है, लेकिन हमारे यहाँ जो कुछ हो रहा है उसका नतीजा बिल्कुल उसके बराक्स हो रहा है। गौर फरमाइए मेरे भाइयों, जहाँ इश्किया और शिरकिया मजामीन पर मुश्तमिल कव्वालियों और मजलिसें लगी हो वहाँ आखिरत कैसे याद आएगी, जहाँ ढोल ढमक्के टॉप और नौजवान मलंग और मलंगियां मौजूद हों और वहाँ मुनकर नकीर का ख्याल कैसे आएगा, और जहाँ आराइश और हुस्न और नुमाइश की दिलदाता तवाइफों को मुझे हो वहाँ पर अजाब कब्र या सवाब कब्र की फिक्र कौन करने वाला है, जहाँ फिल्मों और हयासूज नाच गानों के बेहंग शोर बरपा हो वहाँ मौत याद कैसे आएगी, जहाँ बेहिजाब नौजवान और दोशीजाओं का गैर मुहरिम मर्दों से खुले आम इख्तलाफ हो वहाँ पर कब्र का याद कैसे आएगी, और जहाँ सुबह शाम मुजाविरों और मुरीदों के हजूम हैं, बंग और चर्च के दौर चल रहे हों और वहाँ सफर आखिरत की बात कौन करने वाला है, जहाँ दिन रात नजराने वसूल करने वाले और दौलतमंद जमा करने का उरूज पर हो वहाँ फिक्र आखिरत का वाइस कौन सुनने वाला है। मेरे भाइयों, फिक्र आखिरत कर लो और कब्र की जो पहली मंजिल है उसके लिए तुम तैयारियां कर लो। महतरम सामईन, खानकाओं और आस्थानाओं की दुनिया का जो हमारी दुनिया से कहीं ज्यादा रंगीन है, कहीं ज्यादा दिल फरेब है और कहीं ज्यादा पुरकशिश है, ऐसी कब्रों और मजारों पर जाकर मौत किसे याद आएगी, आखिरत का ख्याल कैसे आएगा, अजाब या सवाब फिक्र कैसे होगी, अल्लाह का खौफ दिल में कैसे पैदा होगा, और दुनिया से बेरगबती क्यों कर पैदा होगी। यही वजह है कि इस्लाम में कब्रों पर मेले ठेले लगाना, मजार तामीर करना, उर्स गाना, चिरागा करना, फूलों को चादरें चढ़ाना, कब्र या मजार को बोसा देना और कब्र या मजार पर झुकना या कब्र पर सजदे करना, ये कब्र का तवाफ करना, ये सारी चीजें इस्लाम के अंदर क्या है, हराम है, और ये शिर्क अकबर है, और शिर्क अकबर जहन्नम के अंदर लेकर के जाएगा। और यही नहीं, ताहम जिन हम बतलाना चाहते हैं जिन उलमाए किराम के मसलक में ये तमाम उमूर जायज है, उनकी खिदमत में हम बड़ी दर्दमंदी से और खुलूस से दिल के साथ ये दरख्वास्त करना चाहते हैं कि बराहे करम गौर फरमाइएगा चढ़ावे चढ़ाने, उर्स मनाने, नजरों न्याज देने, मिन्नतें मानने और सदका खैरात करने, मुरादें मांगने, बहाने मजारों पर खानकाहों और आस्थानाओं पर तशरीफ लाने वाले मर्द और औरतें माशरे में जिस बेहयाई फहाशी और बदकारी और जराइम के हयासूज कल्चर को जन्म दे रहे हैं उसका जिम्मेदार कौन है, उसका जिम्मेदार कौन है, आप बताइए। उन उलमाए किराम से मेरा सवाल है जो इसको जायज करार देते हैं, और कयामत के रोज उसकी जवाब वही वो मसूलियत के जिम्मेदार होंगे जो इसको जायज करार देते हैं। जो चीजें नबी अलैहिस्सलाम से साबित न हो हमें और आपको उस चीज पर अमल करना नहीं चाहिए। ताहम हम उन उलमाए किराम की तवज्जो और बात की तरफ मबजूल कराना चाहते हैं
कि एक मुसलमा हकीकत है कि खैर व भलाई के खैर व भलाई से खैर व भलाई के सोते फूटते हैं, और जबकि बुराई और गुनाह से बुराई और गुनाह के सोते फूटते हैं। ये मैं नहीं कहना चाहता हूँ, बल्कि मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि कब्रों पर जो नबी अलैहिस्सलाम से साबित है, कब्रों की जियारत करना, और जाओगे तो तुम्हें मौत याद आएगी, और जब तुम्हें मौत याद आएगी, आखिरत याद आएगी, तो तुम्हें ये जान लीजिए कि आखिरत की तैयारी करोगे। इसलिए मेरे भाइयों, आपको एक वाकया मैं बताऊं मालिक बिन दीनार के ताल्लुक से, कि कब्र की याद ने हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह को इस कदर रुलाया कि वो बेहोश हो गए। कहते हैं हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह, कहते हैं ताज्जुब है मुझे उस शख्स पर, ताज्जुब है मुझे उस आदमी पर जो जानता है कि मौत उसका अंजाम है और कब्र उसका ठिकाना है, उसके बावजूद उस दुनिया से कब्र इस दुनिया से करार हासिल है और वो सुकून की जिंदगी बसर कर रहा है, रावी का कहना है कि हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह ने ये कहा और जारो कतार रोने लगे हत्ता कि बेहोश होकर के गिर पड़े। अल्लाह अकबर। ये था सहाबे किराम और सलफ सालेहीन जो कब्र को इतना ज्यादा याद करते थे। हजरत अमीरुल मोमिनीन और हजरत उस्मान गनी कि ये कब्र की याद आने पर इस कदर रोते थे कि उनकी आंसुओं से उनकी दाढ़ी तर हो जाती थी, भीग हो जाती थी। अल्लाह के वास्ते मैं कहना चाहता हूँ, चाहे मैं हूँ या कोई और शख्स है, जितने मुसलमान और जितने लोग देख रहे हैं, मैं कहना चाहता हूँ कि हम और आप कब्र को याद करके रोए गिड़गिड़ाए। वो उस्मान गनी जिनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जन्नत की बशारत दी है हश्र मुबशरा के अंदर, नबी अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया है, लेकिन इतना ज्यादा रो रहे हैं कि उनकी दाढ़ी तर हो जा रही है। हम और आप अब सोचें कि हम और आप कितना रोते हैं और कितना कब्र को याद करते हैं। इसी तरीके से हजरत उमर बिन खत्ताब और कब्र और आखिरत को याद करके इस कदर रोते थे कि चेहरे पर दो सियाह लकीरें पड़ जाती थी, यानी दो इतना रोते कि उनके चेहरे पर सियाह लकीर पड़ जाती थी, धारीदार पड़ जाती थी। और हजरत अबू जर गफारी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मौत और बरज़ख के बारे में नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा सुना तो ख्वाहिश करने लगे, काश मैं एक दरख्त होता जिसे काट दिया जाता, मैं इंसान और आदमी ना होता। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की मौत का वक्त करीब आया तो रोने लगे जारो कताल। लोगों ने पूछा, ऐ अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, क्या दुनिया छोड़ने की वजह से रो रहे हो? फरमाने लगे, नहीं, बल्कि तवील सफर और कलील ज्यादे सफर की वजह से रो रहा हूँ। मैंने ऐसे टीले पर शाम की है जिससे आगे जन्नत है या जहन्नम, और मुझे मालूम नहीं कि मेरी मंजिल कौन सी है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, मौत और कब्र का खौफ इस कदर उनके दिल पर तारी था, अंदाज़ उस मुनाजबात से कर सकते हैं। एक अशआर मौजूद है कि या अल्लाह मेरा हाल क्या होगा, ऐ अल्लाह तबारक व तआला मेरा हाल क्या होगा, मेरे पास एक भी नेकी का अमल नहीं जबकि बुरे अमाल बहुत ज्यादा हैं। ये वही अबू बकर सिद्दीक हैं जिनको गारे सौर में अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। ये वही अबू बकर सिद्दीक जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक का लकब दिया। ये वही अबू बकर सिद्दीक हैं जिनको अल्लाह तबारक तआला ने और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दी है। फरमा रहे हैं क्या, जबकि बुरे अमाल बहुत ज्यादा हैं और मैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की पूंजी बहुत कलील है, और कब्र के खौफ घाटी हमारे असलाफ जिस कदर खौफ ज़दा हो रहते थे, आज हम इतने हैं इससे बेखौफ और गाफिल हो चुके हैं। दुनिया की रंगीनियों और दिल फरेबियों में हम इस कदर खो चुके हैं कि भूले से भी कभी कब्र का ख्याल नहीं आता। हमारी गफलत और पर कुरान मजीद का ये तफसरा किस कदर सच आ रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, इक्तरबा लिन्नास हिसाबहुम वहुम फी गफलतिन मुरिदून, लोगों के हिसाब का वक्त आ गया है
और लेकिन उनका ये हाल है कि गफलत में पड़े हुए हैं। और आपको बताऊं मेरे भाइयों कि कब्र के अजाब से जो असबाब हैं, उन असबाब में सबसे पहले मैं जिक्र कर देना चाहता हूं, जो उन असबाब का मैं आपके सामने जिक्र करूंगा उसके अलावा भी और असबाब हैं, उसके अलावा भी और असबाब हैं, मैं चंद असबाब का जिक्र करना चाहता हूं जिसके जरिए से इंसान को कब्र के अजाब से नजात मिलेगी। हर आदमी चाहता है, हर इंसान चाहता है कि हमें और आपको कब्र के अजाब से नजात मिल जाए। तो कैसे मिलेगी नजात, आइए हम और आप जरा गौर करें। सबसे पहली चीज आती है कि हर फर्ज नमाज के बाद कब्र के अजाब से पनाह तलब करना। हर फर्ज नमाज के बाद, दिन 24 घंटे में आप 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं और अजाब कब्र से आप पनाह तलब करें, दुआ करें और ये दुआ करें, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र, ऐ अल्लाह तबारक व तआला मैं अजाब कब्र से पनाह तलब करता हूँ, पनाह चाहता हूँ, ऐ अल्लाह तू मुझे अजाब कब्र से बचा ले। पहली चीज मेरे भाइयों, हर आदमी, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना यह पड़ता है कि हमारे बहुत सारे भाई क्या करते हैं, नमाज पढ़ा, सलाम फेरा और चले गए। नमाज के बाद अस्कार कीजिए, अस्कार के बाद आप दुआ कीजिए और ये दुआ करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन तू मुझे कब्र के अजाब से नजात दे दे। और इसके अलावा ताजदार मदीना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में तशहुद अखीर के अंदर 4 चीजों के जरिए से पनाह करते थे। पहली चीज, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊजु बिका मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन अज़ाबी واعوذ بك من عذاب جهنم واعوذ بك من فتنه المسيح الدجال واعوذ بك من فتنه المحيا والممات। ये तशहुद अखीर के अंदर प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुआ करते थे। तो हम और आप सबसे पहला जो है कि हर फर्ज नमाज के बाद अजाब कब्र से पनाह तलब करें, इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको अजाब कब्र से नजात मिलेगी। दूसरी चीज जो आती है, पेशाब के कतरों से हर मुमकिन बचना, पेशाब के कतरों से हर मुमकिन बचना और चुगलखोरी से बचना। दो चीजें हैं, पेशाब के कतरों से बचना और चुगलखोरी से बचना, ये भी सबब है किस चीज का, अजाब कब्र से बचने का, अजाब कब्र से नजात का जरिया है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे बहुत सारे भाई, हमारे बहुत सारे इख्वान पेशाब करते हैं, सिंजा भी नहीं करते, खड़े होकर के पेशाब कर लिया और पूरा कपड़े के ऊपर आ गया, खराब हो गया। मेरे भाइयों आपको बताऊं, अगर कोई शख्स कब्रों पेशाब के कतरों से बचता है और चुगलखोरी से बचता है तो कब्र से नजात का एक सबब यह भी है। आइए दलील मैं आपको देता हूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुखारी और मुस्लिम शरीफ की रवायत है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على قبرين فقال اما انهما ليعذبان وما يعذبان في كبير ثم قال بلى انه لكبير اما احدهما فكان يمشي بالنميمه واما الاخر فكان لا يستتر من بوله। يعني दो कब्र वालों के पास से गुजर हुआ नबी अलैहिस्सलाम का और उन दोनों कब्र वालों को अजाब हो रहा था, कोई बड़ी चीज नहीं थी, कोई बड़ी चीज नहीं थी, उनमें से एक आदमी पेशाब के कतरों से, पेशाब के छींटों से नहीं बचता था और दूसरा वो आदमी जो चुगलखोरी से करता रहता था। यही दोनों चीजों की वजह से उन कब्र वालों को अजाब हो रहा था। तो हमें और आपको ये आसान है बचने के लिए, लेकिन इंसान अगर बचे, इस पर अमल करे तो इंशाअल्लाह उसे कब्र के अजाब से नजात मिल जाएगी। इसी तरीके से अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हुए शहीद हो जाना, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हुए शहीद हो जाना, यह भी कब्र के अजाब से नजात का जरिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की राह में जान देना इंसान को फितने कब्र से महफूज रखेगा, नसाई शरीफ की यह रिवायत है। तो गोया कि इस अहदीस से पता यह चलता है कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हुए
इंसान आलाए कलिमतुल्लाह के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गया तो उसके जरिए से कब्र से अजाब का कब्र से नजात का जरिया है। और इसी तरीके से मुराबता यानी इस्लामी रियासत की सरहदों या लश्कर इस्लाम की हिफाजत के लिए पहरा देना ये अमल भी फितने कब्र से महफूज रखने वाला है। और इसी तरीके से पांचवी चीज आती है कि जुमेरात की रात में इंतकाल होना या जुमा के दिन ईमान की हालत में वफात पाना ये भी क्या है, एक कब्र के अजाब से नजात का जरिया है। मेरे भाइयों, जुमेरात की रात में इंतकाल होना और या जुमा के दिन हालत ईमान की हालत में वफात पाना, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन मात लैलतुल जुमा औ यौमुल जुमा अजीर मिन अज़ाबिल क़ब्र। जिस शख्स की मौत कहां हुई, जुमा के दिन या जुमेरात के दिन, तो उस शख्स को कब्र के अजाब से निजात मिलेगी। अब सवाल एक पैदा होता है, अगर किसी शख्स की वफात जुमा के दिन या जुमेरात की रात को होती है लेकिन अगर नमाज नहीं पढ़ता है, रोजा नहीं रखता है, तो उसको क्या निजात मिलेगी या नहीं मिलेगी? उलमाए किराम ने जो बताया है कि जुमेरात की या जुमा के दिन वफात पाना उसके लिए है वो शख्स जो नमाज का भी पाबंद है और हलाल और हराम में तमीज भी पैदा करता है और नबी अलैहिस्सलाम के सुन्नत के मुताबिक वो अपनी जिंदगी गुजारता है, ऐसे शख्स के लिए ये दिन जो जिस दिन वफात होती है उसको कब्र के अजाब से क्या मिलेगी, निजात मिलेगी। इसी तरीके से तिलावत कुरान मजीद की तिलावत करना कसरत से, वो तिलावत कुरान मजीद भी अजाब कब्र से महफूज रखने वाला अमल है। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारे बहुत सारे भाई क्या करते हैं, जब रमजान आएगा तभी कुरान खुलेगा और रमजान खत्म कुरान खत्म ताकों में सजाने के लिए। ऐसा नहीं, आप अपनी जिंदगी का मामूल बना लीजिए, रोज डेली तिलावत कीजिए, एक सफा, दो आयतें, तीन आयतें, चार आयतें, ये कुरान आपके लिए सिफारिश करेगा कब्रों के अंदर, कब्र और हश्र के अंदर। यहां तक कि हदीस के अंदर आता है कि जब तक अपने रब से सिफारिश नहीं करवा लेगा, मनवा नहीं लेगा, आपको जन्नत में दाखिल नहीं करवा लेगा, उस वक्त तक इस कुरान की जो तिलावत करते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन से बहस और मुबाहसा करता रहेगा। तो मेरे भाइयों, कब्र से निजात का एक जरिया यह भी है कि हम और आप कुरान मजीद को कसरत से तिलावत करें और उसको पढ़ें। इसी तरीके से अहदीस के अंदर आता है मस्जिद की तरफ उठने वाले कदम, मस्जिद की तरफ चलना, पैदल चल करके जाना, मस्जिद की तरफ चलकर जाने वाले कदम भी इंसान को फितने कब्र से महफूज रखते हैं। अल्लाहु अकबर, कुर्बान जाऊं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। यानी इंसान अगर पैदल चल करके मस्जिद की तरफ जाता है नमाज पढ़ने के लिए, तो ये जान लीजिए उसके कदम उठ रहे हैं अल्लाह की इबादत के लिए जा रहा है, तो फितने कब्र से वो इंसान क्या होगा, महफूज रहेगा। इसी तरीके से फितने कब्र से महफूज नमाज है, रोजा है, सदका खैरात है, सिला रहमी है, लोगों के साथ नेकी करने का है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कब्र में जब अजाब का फरिश्ता सर की तरफ से आता है तो नमाज कहती है इसकी तरफ से रास्ता नहीं है, और उसी तरफ से आओ, फरिश्ता मैयत की दाएं तरफ से आता है तो रोजा कहता है इस तरफ से रास्ता नहीं है, दूसरे तरफ से आओ, बाएं तरफ से फरिश्ते आते हैं कब्र के अंदर तो फरिश्ता कहता है यहां से रास्ता नहीं है, किसी दूसरी तरफ से आओ, पैर की तरफ से आता है फरिश्ता, उसके बाद कहते हैं फरिश्ते कहते हैं इधर से रास्ता नहीं है। वो सिला रहमी और लोगों के साथ नेकी करना, नफली नमाजें, नफली सदकात, ये सारी चीजें उसके लिए गोया कि ये सारी चीजें कब्र से निजात का जरिया है। हम और आप इसको अपनाएं और जब अपनाएंगे इंशाल्लाह इसके जरिए से हमें और आपको कब्र के अजाब से निजात मिलेगी। इसी तरीके से आता है हदीस के अंदर कि अगर फितने कब्र से और कब्र के अजाब से अगर कोई शख्स महफूज रह सकता तो साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में फरमाया
कि कब्र के दबोचे जाने से कोई बच सकता था तो लौ नजा मिनहुमा सआद बिन मुआज को होता, जिनके बारे में आता है कि अगर कब्र दबोचे जाने से कोई बच सकता तो सबसे पहला हक था सआद बिन मुआज का रज़ी अल्लाह तआला का होता, जिनकी मौत से अल्लाह रब्बुल आलमीन का अर्श हिल गया और जिनके लिए आसमान के सारे दरवाजे खोल दिए गए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, और जिनके जनाजे में 70,000 फरिश्ते शरीक हुए और इसे भी कब्र ने एक मर्तबा दबोचा फिर उसके बाद फराख हो गई। ये वही सआद इब्न मुआज़ हैं जिनके बारे में अहदीस के अंदर मौजूद है, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज जनाजा पढ़ाई। सईद इब्न खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम ने उन्हें जनाजे वो कब्र खोदने के लिए फरमाया था, जब वो कब्र खोद रहे थे उस वक्त कब्र खोदने के वक्त भी मुश्क किसे भी ज्यादा खुशबू उस कब्र से निकल रही थी, लेकिन उन्हें भी कब्र ने एक मर्तबा दबोचा। पहले नबी अलैहिस्सलाम ने सुभान अल्लाह पढ़ा, उसके बाद जब देखा कि कब्र के अंदर अजाब नहीं बल्कि कब्र ने जब दबोचा तो उसके बाद अल्लाह अकबर और साबित कदमी के लिए दुआ की फरमाई, और उसके बाद कब्र को फराग कर दिया गया। और ये वही हैं सआद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों का नुज़ूल हुआ। और यही नहीं, गुनाह माफ करने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के पास, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सआद के ईमान की गवाही तो दे दी, लेकिन मगफरत के लिए अल्लाह ताला के हुजूर से अल्लाह तबारक ताला से दुआ फरमाई। इसी तरीके से हजरत सआद की नमाज जनाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पढ़ाई और 70,000 फरिश्ते हजरत सआद की नमाज जनाजे में शरीक हुए और उनकी रूह के लिए आसमान के सारे दरवाजे खोल दिए गए। मैयत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से कब्र के अंदर उतारा और उसके बावजूद हजरत सआद को दबाया गया। मालूम हुआ कि अल्लाह तबारक तआला अपने तमाम बंदे के मामलात पर गालिब है और उसके अम्र को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाल नहीं सकते हैं। इसी तरीके से रात को सोने से पहले सूरतुल मुल्क की तिलावत करना, सूरतुल मुल्क की तिलावत करना, ये भी कब्र के अजाब से निजात मिलेगी आपको। आता है हदीस के अंदर है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और قال صلى الله عليه وسلم سورة تبارك هي المعني من عذاب القبر। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपनी जिंदगी का मामूल बना ले, मेरे भाइयों मैं कहना चाहता हूं कि आप अगर उसको हिफ्ज नहीं है, बिस्तर पर सोने से पहले बिस्तर पर बैठ जाएं वजू करके और उसके बाद सूरह मुल्क जो 30 आयतों पर मुश्तमिल है आप ज्यादा से ज्यादा हिफ्ज नहीं है देख करके पढ़ें 10 मिनट 5 मिनट 2 मिनट अगर हाफिज हो जाएंगे 3 मिनट इससे ज्यादा वक्त नहीं लगेगा तो ये जान लीजिए ये सूरत आपको कब्र के अजाब से नजात दिलाएगी। और हर इंसान चाहता है कि हमें और आपको कब्र के अजाब से निजात मिल जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस है। इसी तरीके से